हम इसका क्विक अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी। और जैसे हमारा पहले मोबाइल आया था 11T, उसमें वो पन्नी में आया था और ये खाली बॉक्स में आया है, ना इसमें OTP पूछा गया है ना कुछ पूछा गया है। तो मुझे तो लगता है थोड़ा सा सिक्योरिटी लैप्स हो सकता है। ये इतना सस्ता भी नहीं होता कि उसमें OTP भी ना पूछा जाए डिलीवरी करते टाइम। ये आ गया है, अब देखते हैं इसको। ये हमारा Redmi 9 एक्टिव। तो इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। लेकिन ये बड़ी अजीब बात है कि उन्होंने इसमें OTP भी नहीं आया है। 20,000 रुपये का फ़ोन तो पन्नी में आता है और OTP भी चाहिए, और ये 10,000 रुपये के फ़ोन को ये बिना OTP के ही डिलीवर कर जाएंगे। ये हमारा नया फ़ोन, इस साल का दूसरा फ़ोन। वाह, लुक नाइस। गजब, लुकिंग तो अच्छी है। देखते हैं इसमें और क्या क्या निकला है। ओह, माइक्रो USB। आजकल इसका टाइम कहाँ रहा है, आजकल तो टाइम है USB टाइप C का। और ये चार्जर वही नॉर्मल चार्जर जो डुअल के साथ था, ये वही आ गया है। चलो ठीक है, फाइनली ये हमारा Redmi एक्टिव 9 फ़ोन अच्छा है। बाकी इसको चला कर देखते हैं।